प्राणी को जापान में चाची चूची कहते हैं, क्योंकि जापान में भी इसका बहुत क्रेज है। चाची चूची का एक नया गाना आया है, मतलब वो गाना तो नहीं है पर कुछ तो आया है। तो आओ यार, अपनी सोच और समझ को अलविदा कहो और शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। सीधे साधे सारा साला सीधा सीधा होना जी, मैंने तो क्यों, किस लिए, कैसे, ऐसे नहीं हो सकता, क्यों को पाना है या तूने मैं को खोना जी, आजा दिल की करे सौदेबाजी क्या नाराजी, अरे अरे तेरी मगजू